95,000 रुपये भाई जोड़ी की डिमांड है। नर मादी का भाई पेयर है जो बिल्कुल गेना बच्चा, कभी बेची हो जाएगी ना रेट में अख्तर भाई। 32,000 रुपये भाई माशाल्लाह से भाई VVIP रेट दिए। बच्चे पॉइंटों में मोटे हाथ पाँव के बच्चे हैं माशाल्लाह से, बिल्कुल साफ़ सुथरे भाई VVI। 85,000 रुपये भाई जोड़ी की डिमांड है। 42.5 75,000 रुपये भाई डिमांड है और कमी बेची है ना। 28,000 रुपये भाई इसकी डिमांड है माशाल्लाह से। राजनपुरियों के शौकीनों के लिए भाई माशाल्लाह से भाई जोड़ी के भाई 90,000 रुपये भाई डिमांड है। 45,000 सूरजमुखी आया हुआ है और फुल गोल मट। वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। भाई पीर का दिन है और आ गए भाई अख्तर भाई के पास माशाल्लाह से कुछ माल आया हुआ था ताज़ा मंडी से। गुलाबी बच्चे हैं, कुछ दुम्बे भी है, खूबसूरत बच्चे हैं माशाल्लाह से गुलाबी। और रेट भी माशाल्लाह से आपको पता है कि अख्तर भाई के मुनासिब होते हैं। तो अख्तर भाई हमारे साथ है, रेट्स वगैरह लेंगे, आपको अपडेट करवाएंगे। बाकी वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जज़ाकल्लाह। अच्छा शौकीनों, माशाल्लाह से भाई 2 गुलाबी भाई पटे आई हुई है और जालर में कानों में भरपूर पटे हैं माशाल्लाह से। ये तकरीबन कितने महीने की अख्तर भाई? तकरीबन भाई 5 6 महीने की। और ये किस उम्र में लगती है? तकरीबन भाई 2-3 महीने इनको रखना है और इंशाल्लाह फिर आपके अगर ब्रीडर हो तो इनको लगा दे। दोनों भाई खूबसूरत पटे हैं, इंशाल्लाह बच्चे वगैरह अच्छे निकालेगी। क्या पैसे हैं अख्तर भाई जोड़ी के? 75,000 रुपये भाई डिमांड है और कमी बेची है ना अख्तर भाई? थोड़ी सी भाई कमी बेची भी हो जाएगी। 75,000 रुपये डिमांड है पटों के। कानों में भी अच्छी है, जालर वगैरह भी अच्छी है, लंबाई कद में हर चीज़ में माशाल्लाह से दोनों अच्छी हो गए। देखिए अक्सर लोग बोल रहे होते हैं कि भाई टापरे में भाई कलर वाला बच्चा चाहिए, तो ये देखिए माशाल्लाह से इंतहाई भाई गोल मटोल, बिल्कुल गोल मटोल और कोडू साइज़ में माशाल्लाह से भाई ब्लैक एंड वाइट माशाल्लाह से बच्चा है। ये कितने महीने का होगा तकरीबन? तकरीबन भाई 8 से 9 महीने का बच्चे और बिल्कुल ज़ीरो साइज़ में माशाल्लाह से। कलर इसका लाजवाब है। अख्तर भाई क्या पैसे हैं इसके? 45,000 रुपये भाई डिमांड है और कमी बेशी। अच्छा बिल्कुल गेना बच्चा, कमी बेशी हो जाएगी ना रेट में अख्तर भाई? कमी बेशी भाई इंशाल्लाह से हो जाएगी। बच्चा ऐसा है जैसे गाय हो, छोटी गाय जैसी हो ना, ऐसा गोल मटोल सा बच्चा है, खूबसूरत बनने वाला बच्चा है। 8 से 9 महीने का बच्चा है। 2025 तक आराम से 2 से 4 दांत हो जाएगा और VVIP बनेगा इंशाल्लाह। एक माशाल्लाह से भाई छोटा सा बच्चा भी आया हुआ है, पूरा वाइट कपला बच्चा है। ये कितने महीने का तकरीबन? तकरीबन भाई 2 से 2.5 महीने का बच्चा है। खुराक वगैरह खा रहा है या अभी दूध पे? खुराक वगैरह भी खा रहा है भाई और दूध पे भी है। क्या पैसे हैं इसके अख्तर भाई? बिल्कुल मोहब्बत वाला रेट बताओ जी। 32,000 रुपये भाई माशाल्लाह से भाई VVIP रेट दिए। बच्चा अच्छा है माशाल्लाह से, पूरा वाइट है, सिर्फ पिछली टांग पे भाई एक ब्लैक स्पॉट आया हुआ है और जालर वगैरह कान वगैरह माशाल्लाह से। और नर है ना, ये नर बच्चा है माशाल्लाह से, ऊपर से नीचे तक बच्चे को देख ले भाई। सिर्फ और सिर्फ 32,000 रुपये। बेहतरीन चीज़ें और बनने वाली चीज़ें माशाल्लाह से। ये देख ले, ज़बरदस्त क्वालिटी के और फुल एक्टिव बच्चे हैं माशाल्लाह भाई। 2 प्यारे भाई माशाल्लाह से भाई, दोनों को भाई सिंगल पासा है। दोनों नर है अख्तर भाई? दोनों नर बच्चे हैं और अभी से माशाल्लाह से लंबाई कद काट माशाल्लाह से VIP है। तकरीबन कितने महीनों के हैं? तकरीबन भाई 4 महीने के हैं और बकरे अभी नीले हुए दुले हुए नहीं है क्योंकि बिल्कुल ताज़ा भाई मंडी से माल आया। इनके क्या पैसे अख्तर भाई? 85,000 रुपये भाई जोड़ी की डिमांड है। 42,500 रुपये का भुट्टा और इंशाल्लाह भाई जो मोहब्बत कमी बेशी हो सकेगी वो कर देंगे। बच्चे माशाल्लाह से भाई दोनों बनने वाले हैं और बिल्कुल साफ़ सुथरे ओरिजिनल कंडीशन में खड़े हुए हैं। लंबाई भी आप देख सकते हैं, कद काट कान जालर हर चीज़ माशाल्लाह से बच्चों की ओके। ये देख ले, ज़बरदस्त चीज़ है। शौक 2025 के लिए बेहतरीन बच्चे हैं दोनों के दोनों। 2 माशाल्लाह से भाई बेहतरीन से भी बेहतरीन क्वालिटी के भाई कजले आए हुए हैं और कानों के पत्ते आप देख ले माशाल्लाह से। बच्चों के कलर चेक करें भाई, पूरे 5 पॉइंटों में मोटे हाथ पाँव के बच्चे हैं माशाल्लाह से, बिल्कुल साफ़ सुथरे भाई VVIP बच्चे। ये तकरीबन कितने महीने के अख्तर भाई? तकरीबन भाई 4 महीने के बच्चे हैं। बच्चों के नकोड़ भी माशाल्लाह से भाई VVIP और बनने वाले बच्चे हैं। कजला तो आपको 30 32 35 तक का भी मिल जाएगा, लेकिन चीज़ जैसी चीज़ होती है वैसे पैसे होते हैं। इस जोड़ी के क्या पैसे मांग रहे अख्तर भाई? फाइनल भाई 90,000 रुपये भाई जोड़ी के कह रहे हैं। 45,000 एक नंबर बच्चे हैं। 45,000 रुपये का भुट्टा। जैसी चीज़ होती है वैसा पैसा होता है। जैसे गुलाबी में भाई आपको लो क्वालिटी का मिल सकता है, कजले में भी आपको लो क्वालिटी का मिल सकता है, वैसे जैसी ये चीज़ है वैसे पैसे माशाल्लाह। दोनों बच्चे लाजवाब और बनने वाले बच्चे, साफ़ सुथरे और 2025 तक भाई VVIP बन जाएंगे माशाल्लाह। एक बेहतरीन भाई पांडा कलर में भाई लाड़काने का दुम्बा आया हुआ है। कलर चेक करें आप माशाल्लाह से भाई, ब्लैक एंड वाइट VVIP मोटी टांगों में खूबसूरत बनने वाला बच्चा है माशाल्लाह। तकरीबन कितने महीने का अख्तर भाई? ये 3 महीने का।
तकरीबन भाई 3 महीने का बच्चे हैं और कद काट माशाल्लाह से उठान इसकी अभी से देख ले VIP है माशाल्लाह। क्या पैसे है इसके अख्तर भाई, पैसे क्या मांग रहे? 28,000 रुपये भाई इसकी डिमांड है माशाल्लाह से भाई। बेहतरीन रेट दिए और कमी बेशी थोड़ी बहुत मोहब्बत जो हो सकेगी वो कर देंगे। चीज़ अच्छी है माशाल्लाह से, प्रिंट वाइज काफ़ी खूबसूरत है, बनने वाला बच्चा है। और टांगों से आप अंदाज़ा लगा सकते हो माशाल्लाह से, मोटी टांगों में कलर लाजवाब है माशाल्लाह माशाल्लाह। एक बेहतरीन भाई नरमादी का पूरा पेयर आ गया है। फ्रंट पे भाई फ़ीमेल है और फीमेल की आप झालर देखे माशाल्लाह से भाई, बेहतरीन झालर में। बैक साइड पे भाई मेल है और सिंगल बासा इसके ऊपर आया हुआ है। इसकी झालर भी माशाल्लाह से VIP है। तकरीबन कितने महीने हो गया? तकरीबन भाई 3 महीने के बच्चे हैं और बिल्कुल VVIP बच्चे हैं माशाल्लाह से। आप झालरों से अंदाज़ा लगा सकते हैं, कानों से अंदाज़ा लगा सकते हैं। इनके क्या पैसे हैं अख्तर भाई जोड़ी के? 95,000 रुपये भाई जोड़ी की डिमांड है। नर मादी का भाई पेयर है और इंशाल्लाह भाई अगर ब्रीडिंग के लिए भी लोगे तो माशाल्लाह से बच्चे VVIP देंगे और 2025 के शौक के लिए भी माशाल्लाह से अच्छे हैं। और रेट में कमी बेशी जो कमी बेशी इंशाल्लाह हो सकते हैं मोहब्बत वो कर देंगे। चीज़ें अच्छी है माशाल्लाह से, दोनों के दोनों भाई खूबसूरत बच्चे हैं। नर मादी का पूरा पेयर और साफ़ सुथरा एक्टिव पेयर है माशाल्लाह से। आप कलर वगैरह भी देख सकते हैं और एक्टिवनेस देख सकते हैं माशाल्लाह से बच्चों की। भाई 2 और बच्चे आ गए, पूरे वाइट कपले बच्चे हैं माशाल्लाह से भाई। और सिंग वगैरह नहीं बने हुए हैं, कटिंग वगैरह भी नहीं हुई, धुलाई धुलाई नहीं हुई। थोड़े से आपको मेले कुचेले दिख रहे होंगे क्योंकि ताज़ा माल आया भाई मंडी से। ये कितने महीने के अख्तर भाई? तकरीबन ये भी भाई 4 महीने के बच्चे हैं। 2025 में लग जाएंगे। बच्चे अच्छे हैं माशाल्लाह से। झालर है आप देख सकते हैं, कानों की लंबाइयाँ वगैरह कद काट VVIP इंशाल्लाह बनेंगे। इनके क्या पैसे हैं अख्तर भाई जोड़ी के? जोड़ी के भाई 90,000 रुपये भाई डिमांड है। 45,000 रुपये का पुट्ठा और कमी बेशी मोहब्बत जो हो सकेगी भाई कर देंगे। चीज़ें अच्छी है माशाल्लाह से, दोनों बनने वाले बच्चे हैं और बिल्कुल एक्टिव और साफ़ सुथरे बच्चे हैं माशाल्लाह से। अभी बारिश भी हो रही है, ये देख सकते हैं आप, ज़मीन भी गीली है भाई। राजनपुरियों के शौकीनों के लिए भाई माशाल्लाह से भाई एक बेहतरीन मुंडा ब्रीडर आया हुआ है। ये दांतों में हीरे अख्तर भाई। तो अब अच्छा भाई दो दांत बिल्कुल ताज़ा हुआ है। इसको आप ब्रीडिंग के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो और 2025 के लिए भाई इसको खस्सी करवा के पाल सकते हो। क्या पैसे हैं इसके अख्तर भाई? 65,000 रुपये भाई इसकी डिमांड है। बच्चा अच्छा है माशाल्लाह से। नकोट वगैरह भी देख सकते हैं आप, इसको ब्रीडिंग वगैरह के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो। और 65,000 रुपये भाई इसकी डिमांड है। लंबाई इसकी माशाल्लाह से काफ़ी ज़बरदस्त है, कद काट वगैरह और झालर वगैरह भी अच्छी है। बिल्कुल पूरा कपला बच्चा है माशाल्लाह से। आप देख ले, ज़बरदस्त क्वालिटी का VIP एक्टिव बच्चा है माशाल्लाह माशाल्लाह। ये चेक करें भाई। सूरजमुखी जो उसके शौकीनों के लिए माशाल्लाह से भाई एक सूरजमुखी आया हुआ है और फुल गोल मटोल सा बच्चा है। ये तकरीबन कितने महीने का अख्तर भाई? तकरीबन भाई 3.5 से 4 महीने का बच्चा है। और अख्तर भाई बता रहे कि रात को जो है ना इनकी आंखें भाई लाल हो जाती है और रात को इनको भाई बिल्कुल सही दिखता है, दिन में इनको इतना नहीं दिखता। और क्या पैसे हैं अख्तर भाई इसके? क्या पैसे मांग? 55,000 रुपये भाई डिमांड कर रहे हैं। बनने वाला बच्चा है, नकोट वगैरह से आप अंदाज़ा लगा सकते हो। मोटी टांगों में एक्टिव और ख़ूबसूरत बच्चा है माशाल्लाह से। फुल गोल मटोल है, ज़बरदस्त चीज़ है माशाल्लाह माशाल्लाह। माल तकरीबन जो भी था मैंने आपको दिखा दिया। और हर हफ्ते माशाल्लाह से भाई के पास माल आता है। तकरीबन 3 से 4 मंडियों से माल आता है और हर क्वालिटी का, टेडी, टापरा, गुलाबी, कामोरी, दुम्बों में भी भाई हर नस्ल के माशाल्लाह से भाई दुम्बे आते हैं भाई के पास। नंबर में बताए तो भाई अख्तर भाई का 0348 46 23 488 ये नंबर है भाई का। लोकेशन भाई की पाक कॉलोनी कराची है। रब्ता कर सकते हो अख्तर भाई से। जज़ाकल्लाह।